वाहिगुरु साहिब जीओ दोष ना देहो राय नो मत चले जा बुढ़ा होवे गल्ला करी कनीरिया ता अन्ने पवना खाती टोवे दोष ना देहो राय नो मत चले जा बुढ़ा होवे गल्ला करी कनेरिया ता अन्ने पवना खाती टोवे पूरे का किया सब किश पूरा घट वध किश नाही नानक गुरमुख ऐसा जाने पूरे माही समाही पूरे का किया सब किश पूरा कट वाद किश नाही नानक गुरमुख ऐसा जाने पूरे माही समाही वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। गुरबाणी विच साडे जीवन दे तीन पड़ा मन्ने ने। एक पड़ा बचपन दा है, एक पड़ा जवानी दा है, ते आखरी पड़ा बुढ़ापे दा है। बजुर्ग शब्द का जां बुढ़ा शब्द का अर्थ भाई कान सिंह नाभा ने किया है दानश्वर सियाना दाना अकल विच बुढ़िया होया। हुण सुभावक बात है जदों भी किसी सियाने कोल बैठीए किसी बजुर्ग कोल बैठीए ते मनुख की शक्ल देख के अंदाजा ला लैंदा है भी इहदियां गल्लां किहो जिहियां होणगियां। मनुख भावना रखदा है एडी वडेरी उम्र विच बड़ियां गुड़ियां गल्लां बड़ियां गहरियां गल्लां बड़े जीवन दे फलसफे नूं समझण वालियां गल्लां इहदे कोल होणगियां। पर दुख लगता है उम्र वडेरी है पर गल्लां बच्चियां वालियां ने। दुख लगता है जदों कोई उहदी सियाणप वल बाहरी रूप देख के उहदे नेड़े होके बैठता है तां उहदे जीवन विचों उह सच झलकदा नहीं है। हजूर कहिंदे जे बुढ़ापे नूं दोष ना दिओ क्यों? क्योंकि मनुख दे कोल एक बचपन है एक जवानी है। इन्हें जो कुछ बचपन विच ते जवानी च रिकॉर्ड किया अपने अंदर सच करके जाने कोई बुढ़ापे च बाहर निकल। बहुत आत दुनिया नूं इस गल दा भुलेखा हुंदा है शायद मैं बुढ़ापे विच जाके रब दे वाले पासे नूं तुर पाऊंगा। शायद कहिंदे तेरा भुलेखा बंदिया इन्ना कुछ अपने अंदर भर लेगा ते बुढ़ापे वेले तो कोई कुछ निकलना है भुलेखा तेरा। अपने जीवन दे कागज नूं कोरा रख काया नूं कुआरी रख जुगती दा डंडा पकड़ ताकि तेरा मनाप सौखा हो जाए।
ਸਤਿਗੁਰੂ ਆਖਦੇ ਨੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮਨੁੱਖ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਵਿਕਾਰੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਬੁਢਾਪੇ ਵੇਲੇ ਉਹ ਧਿਆਨ ਲਾਉਣਾ ਵੀ ਚਾਹੇ ਤਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣਾ। ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਅੰਦਰ ਐਸਾ ਪਿਆ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਉਹਦੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਟਕਾ ਨਹੀਂ ਪੈਦਾ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਅਰਜ਼ ਕਰਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ, ਮਹਾਤਮਾ ਬੁੱਧ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੀ ਸਾਧਨਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਰੱਬ ਦੇ ਸੱਚ ਨੂੰ ਅੰਦਰਲੇ ਨੂੰ ਪਾ ਲਿਆ? ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਬਸ ਅੰਦਰੋਂ ਕੱਢਿਆ ਜੋ ਫਾਲਤੂ ਸੀ ਅੰਦਰੋਂ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਜੋ ਬਾਕੀ ਬਚਿਆ ਉਹ ਸੱਚ ਹੀ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਅੰਦਰੋਂ ਕੱਢਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਬਲਕਿ ਅੰਦਰ ਭਰ ਲੈਣੇ ਹੈ। ਹਜ਼ੂਰ ਆਖਦੇ ਨੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਭਲਿਆ ਹੁਣ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਹਾਲਤ ਇਹ ਹੋਊਗੀ, ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਉਮਰ ਦਾ ਤਕਾਜ਼ਾ ਸੀ ਬੁਢਾਪੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਤਰਕ ਹੈ, ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਤਰਕ ਹੈ, ਗੱਲਾਂ ਰਹਿ ਗਈਆਂ। ਕਿੰਨਾ ਚੰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਜੇ ਕਿਤੇ ਜਵਾਨੀ ਵਿੱਚ ਤੇ ਬਚਪਨ ਵਿੱਚ ਰੱਬ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਤੇਰਾ ਬੁਢਾਪਾ ਵੀ ਸਾਈ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਣਾ ਸੀ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਬਾਣੀ ਦਾ ਬਚਨ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ, ਗੁਰਮੁਖ ਬੁੱਢੇ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਅੰਤਰ ਸੁਰਤ ਗਿਆਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸੁਰਤ ਵਿੱਚ ਰੱਬ ਵਸਿਆ ਹੋਇਆ ਉਹ ਤਾਂ ਬੁਢਾਪੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਰੱਬ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਇਸੇ ਲਈ ਹਜ਼ੂਰ ਆਖਦੇ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਮਤ ਸੋਚੀ ਤੂੰ ਜਵਾਨੀ ਗੁਆ ਕੇ ਤੇ ਬੁਢਾਪੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਰੱਬ ਦੇ ਬੜੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਤੁਰ ਜਾਂਦਾ, ਨਹੀਂ ਮੁੜਿਆ ਜਾਣਾ। ਇਹ ਹੁਣੇ ਵਕਤ ਹੈ, ਹੁਣੇ ਸਮਾਂ ਸਾਈਂ ਜੀ ਨਾਲ ਜੁੜ ਜਾਣ ਦਾ, ਬੁਢਾਪੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਇਸੇ ਲਈ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਬਚਨ ਆਖਿਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਭਰਿਆ ਹੁਣ ਵਕਤ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲ, ਮਾਲਕ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਤੁਰ, ਜਬ ਲਗ ਜ਼ਰਾ ਰੋਗ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਜਬ ਲਗ ਕਾਲ ਗ੍ਰਸੀ ਨਹੀਂ ਕਾਇਆ, ਜਬ ਲਗ ਬਿਕਲ ਭਈ ਨਹੀਂ ਬਾਨੀ, ਭਜਲੇ ਰੇ ਮਨ ਸਾਰੰਗ ਪਾਨੀ, ਆਪਣਾ ਭਜਸ ਭਜਸ ਕਬ ਭਾਈ, ਆਵੇ ਅੰਤ ਨਾ ਭਜਿਆ ਜਾਏ। ਅਖੀਰ ਵੇਲੇ ਨਹੀਂ ਭਜਿਆ ਜਾਣਾ, ਔਰ ਇਹ ਕੁਦਰਤੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬੰਦਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਪਹਿਲਾਂ ਯਾਦ ਕਰਦਾ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਭੁੱਲਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਯਾਦ ਕਰਦਾ ਮਗਰੋਂ ਯਾਦ ਕਰਦਾ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਭੁੱਲਦੀਆਂ ਨੇ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਦੁਹਰਾਉਣਾ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬੰਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਯਾਦ ਕਰਦਾ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਚਪਨ ਵਿੱਚ ਜਵਾਨੀ 'ਚ ਯਾਦ ਕੀਤੀਆਂ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਭੁੱਲਦੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬੰਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਯਾਦ ਕਰਦਾ, ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਯਾਦ ਕਰਦਾ, ਮਗਰੋਂ ਜਾ ਕੇ ਯਾਦ ਕਰਦਾ, ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਅਕਸਰ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖੋਗੇ, ਜਵਾਨੀ ਪਹਿਰੇ 'ਚ ਕਿਤੇ ਦਿਲ ਦੀ ਤਖਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਖ ਲੈਂਦਾ, ਬੁਢਾਪੇ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਮੁੱਖ ਤੋਂ ਨਿਕਲਣਾ ਸੀ। ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸਾਹਿਬ ਸਿੰਘ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੁਰਬਾਣੀ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਆਖਰੀ ਬੁਢਾਪੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਬੁਢਾਪੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਭੁੱਲ ਜਾਣਾ, ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਪਾਣੀ ਛੱਕਿਆ ਜਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਯਾਦਦਾਸ਼ਤ ਭੁੱਲ ਜਾਣਾ, ਪਰ ਹੈਰਾਨੀ ਦੀ ਗੱਲ ਜਦੋਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਗ੍ਰਾਮਰ ਦੀ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ, ਵਿਆਕਰਨ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਪੁੱਛਣੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਦੇ ਇੱਕ ਨਿੱਕੀ ਦੀ ਕੁਤਾਹੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਸਾਰੀ ਦੀ ਸਾਰੀ ਉਵੇਂ ਹੀ ਦੱਸ ਦੇਣੀ। ਘਰ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਹੁਤੀਆਂ ਭੁੱਲ ਜਾਣੀਆਂ, ਪਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਗੋਦ ਵਿੱਚ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਸੀ ਅਤੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਕਦੇ ਵੀ ਇੱਕ ਲਗ ਮਾਤਰ ਨਿੱਕੀ ਗੱਲ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੁਤਾਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਦੇ ਹੁੰਦੀ। ਸੱਚ ਕਰਕੇ ਜਾਣਿਓ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਣ ਦਾ ਵਕਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਕਦੇ ਦੇਖਿਓ ਬਹੁਤਾਤ ਵਾਰੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ 'ਚ ਜਵਾਨੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਅਸਲ 'ਚ ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਤਾਲਮੇਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਬੁਢਾਪੇ ਵਿੱਚ ਬੀਤੇ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ, ਭੂਤਕਾਲ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ, ਪੁੱਤ ਮੈਂ ਜਵਾਨ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਆਹ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਉਹ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਸੀ,
बुढ़ापे विच बीते दीआं गल्लां ने, जवानी कोल भविख दीआं गल्लां ने, वर्तमान च दोवें ने, कट्ठे किवें बैठण? ना वर्तमान की गल नौजवान करदा है, ना वर्तमान की गल बजुर्ग करदा है। वह भविख दीआं उड़ारियां लाउंदा है, वह अपनियां यादां की पंड चुक्की बैठा है। बजुर्गी वेले वो जवानी वेले के किए हुए गदा, मैं फलाने लिए आह किया, मैं वह किया, वो ही कुछ है। ये गल सफर कर मैं वेखिया, बंदा कई थान पर अपने खाते खुलवा लेंदा है, बैंक च भी खुलवा लेंदा है, इतने कई तरह के कार्ड बनते हैं, तुम समझते हो सारा कुछ उम्मीद कर लेंगे। पर बहुत घट लोग ने जेडे गुरु नानक के घर खाता खुलवाते हैं। मनुख चार पैसे जोड़ लेंदा है, पेंशन का प्रबंध कर लेंदा है, जो मैं काम करन जोगा ना आवां तो पर मैनू पैसा गुजरान जोगा मिलता रहे। गुरु नानक के बैंक च भी कदे खाता खोल लो बंदिया, जो मेरी ये अवस्था बननी है, नैनो नीर बहे तन कीना पहे केस दुदवानी, मृदा कंठ शब्द नहीं उचरे अब क्या करे परानी, राम राय हो है वैद बनवारी, अपने संतै लिहो उबारी, माथे पीर शरीर जलन है कर करे जे माही, ऐसी वेदन उपज खरी पई बांका औखद नाही। गुरु नानक दे बैंक विच भी कदे खाता खोल ले, कदे जपजी साहिब दा पाठ करके याद करके चेते रख लै, जदों बुढ़ापा आवेगा उदों कोई भी तेरे नाल नहीं ना होवेगा, ते गुरु उदों भी जपजी दे रूप विच तेरे कोल होवेगा। जदों तेरे कोल कोई भी नहीं ना होवेगा, याद रखी सुखमनी दे रूप विच गुरु अर्जन पातशाह जी फिर भी तेरे कोल होणगे, वो तेनों उदों भी सहारा देने। बंदिया गुरु के घर में बंदा बुढ़ापे लिए कुछ भी नहीं जोड़ता, मालिक के चरणों में जुड़ के अपने अंदर नूं वेख। बुढ़ापा तो एक बख्शिश है, बुढ़ापा तो एक बहुत वड्डी रहमत है। गुरु पुछदा सारी जिंदगी तेरियां अखां काबू च नहीं आईयां, खिन्न नहीं आईयां। गुरु कह लगे तू काबू नहीं कर सकिया, मैं कर लेना, हुण तेनू दिसेगा नहीं, हुण तां अंदर देख लै। तेरे कन सारी जिंदगी नहीं तेरा अखां मनदे रहे ना, सुनदे रहे अपनी तारीफ दीआं गल्लां, दूजे दी निंदा दीआं गल्लां, नहीं मने ना तेरे कन अखां। लै हुण मैं तेनू समझा दिंदा, तेरे कन सुनगे नहीं, हुण तां अंदर दी गल सुन लै। अगे तू किन्ना किन्ना सफर करता सी, हुण पैरां तो नहीं तुरिया जांदा ना। फरीदा इन्नी निक्की जंगी है, ठंड डुगर भव्योम, अज फरीदे कुचड़ा सह को हाथियों, छड हुण बाहर दे सफर, हुण अंदर नूं सफर शुरू कर, हुण बाहरली गल छड दे। सच करके जाणियो, बुढ़ापा तां अपने आप दे नेड़े कर देना सी, तां बड़ी वड्डी रहमत सी, पर बंदा फिर भी अपने आप के नेड़े ना हो गया, फिर भी अंदर नहीं झाक सकिया। भाई गुरदास जी का एक बड़ा प्यारा बोल है, अंधा बोला पिंगला तन थका, अन्ना हो गया, बोला हो गया, पिंगला हो गया, नहीं पैरों तो तुरिया जाता, तन थका, शरीर सारा ही थक गया, पर हजे भी बिस्तर ते पिया, मन दह दिशता है, मन हजे भी भटकना चाहिए। तेरे मन का भुलेखा मना बुढ़ापे विच नहीं जपिया जाना, ये तो हुणे लिखण का मौका है, ये तो हुणे लिखण का वक्त है। जो जोड़िया होएगा बुढ़ापे विच उही जबानों निकलना। जे जिंदगी भर निंदा करता रहा, जिंदगी भर लोगों की ईरख ही करता रहा, तो बुढ़ापे विच भी यही कुछ होना है। गुरु कोल आके
सतगुरु आखते ने कहते फिर तू मालिक के चरणों में जुड़ी गुरु हूँ भी तेन समर्थ बख्श देगा। गुरमत निराशावादी नहीं है, गुरमत यह सिखाती है भी बुढ़ापा भी सवारिया जा सकता है। बाबा अमरदास जी ने बुढ़ापा ही सवारिया से केड़ी उम्र सी जो ठोकर बची है 62 साल की उम्र जो ठोकर बची 62 साल की उम्र च पता लग गया तेरी सारी जिंदगी भी कमाई है अभी तेरे हथों कोई पानी पीने तैयार नहीं। किसी फकीर ने कह दिता सी ना भी पानी पिला दे, कह लगे बड़ा वधिया तेरा सुभा है, बड़ा वधिया तेरे च गुण ने, ते तेरे गुरु कौन है? कहिंदे गुरु ते धारे ही नहीं। कहन लगे मैं तेरे हथों पानी नहीं पीना, तेरे हथों पानी नहीं पीना चाहिए। 62 साल की उम्र च जाके पता लग्या ओ तू ते किसे नूं पानी पिलाउण जोगा भी नहीं, तू की करेगा। जिंदगी च मोड़ आ गया। एक घर होर चेता रख गया, बुढ़ापे विच एक बहुत वड्डा उगण है। बुढ़ापा जिहड़ा ना मनवाउणा चाहुंदा मनणा नहीं चाहुंदा, क्योंकि उसकी सफेद दाढ़ी मनन नहीं दिंदी, उसकी वडेरी उम्र उन्हें मनन नहीं दिंदी। वह मनाउणा चाहुंदा मनना नहीं चाहुंदा। धन गुरु अमरदास जी ने एक बिरते भी पा दी, उन्हें मन के दिखाया मनाया नहीं। अपनी नूं अपनी भतीज नूं गुरु अंगद साहब की पुत्री बीबी अमरो उस जवानी नूं अगे लाया, बच्चे तू अगे तुर मैं अज तेरे पिछे तुर के आना है। आपां गुरु अंगद साहब जी के चरणों में चलिए। गुरमत बहुत कुछ सिखाती है सानूं। बुढ़ापा मनना नहीं चाहता, बुढ़ापे की कठोरता निम्रता नरम की जा सकती है, पर बंदा मनन तैयार नहीं। गुरु अमरदास जी के जीवन वाल झाक मारीए, गुरु अंगद साहब के दर से पानी ढो ढो के एक दिन वक्त आया जदों कहिंदे ने 70 साल का बंदा मतहीन हो जाता है, इधरले पासे 74 साल का बजुर्ग धन गुरु अमरदास साहब सच्चे पातशाह तख्त ते बैठा सी। 95 साल की उम्र तक उन्होंने गुरगद्दी की सेवा निभाई है। ते गुरु अमरदास जी के बोल उन्होंने 62 साल में कमाया हुआ तजर्बा कदे साझा नहीं किया, पर गुरु नाल जुड़ के गुजारे हुए दिन उन्होंने साझे किए ने। ते हर सिख शब्द पढ़ता है आनंद भया मेरी माए सतगुरु में पाया। लोग बुढ़ापे च झूठते ने, गुरु अमरदास जी कहते मैं ते आनंद में है। किवें आनंद में है? क्योंकि मेरी जिंदगी च गुरु आ गया, गुरु ने मेरी सारी पिछली मिटा के बख्शिश रहमत के अखर लिख दिते। आओ प्यार वाले हो, जिन्हां दे पिछे असीं लगे फिरने आ ना उन्हां ने साथी नहीं बनना। विधाता सिंह पीर दे कुछ कविता दे बोल ने बड़े प्यारे, ते मनुख नूं मनुख दी जिंदगी दी असलियत समझाउंदे ने। वरियाम बड़ा ये सोहना सी जो कहिंदा सी कर लैंदा सी, पुत हत्थी शामा करदे साने जिथे बीजा बहिंदा सी। बड़ा वधिया वरियाम सी जो कहिंदा सी कर लैंदा सी, पुत हत्थी शामा करदे साने जिथे बीजा बहिंदा सी। जितने भी करते जी है सन सब इसनू जी जी करते सन, ये अपने घर का राजा सी सब इसका पानी भरते सन। अज उन्हां चो इस बुटड़े का कहते अज उन्हां दे विचों जिन्हां दी खातर जिंदगी लेखे लाई कोई भी गल नहीं आके सुनता।
ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਇਸ ਬੁੱਢੜੇ ਦਾ ਨਾ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਵੰਡਾਉਂਦਾ ਏ। ਕੁਝ ਆਖੇ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਐਵੇਂ ਜਾਨ ਪਿਆ ਖਾਂਦਾ ਏ, ਇਹ ਮੰਜੀਓ ਹਿੱਲਣ ਜੋਗਾ ਨਹੀਂ, ਐਵੇਂ ਹੀ ਬੁੜਬੁੜ ਕਰਦਾ ਏ। ਫਿਰ ਧੀਆਂ ਪੁੱਤਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਬੁੱਢੜਾ ਹਜੇ ਨਾ ਮਰਦਾ ਏ, ਉਹਦੀ ਬੋਲੀ ਚੋਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵੀ ਹਜੇ ਨਹੀਂ ਮਰਦਾ, ਹਸਪਤਾਲ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰ ਠੀਕ ਹੋ ਕੇ ਆ ਜਾਂਦਾ। ਸੱਜਣਾ ਜੀ ਨੇ ਤੇਰਾ ਸਹਾਈ ਹੋਣਾ ਸੀ ਨਾ, ਆਦਿ ਅੰਤ ਜੋ ਰਾਖਣ ਹਾਰ, ਜਿਸ ਸਿਓ ਪ੍ਰੀਤ ਨਾ ਕਰੇ ਕਵਾਰ, ਜਾਂ ਕੀ ਸੇਵਾ ਨੌਨਿਤ ਪਾਵੇ, ਤਾਂ ਸਿਓ ਮੂੜਾ ਮਨ ਨਹੀਂ ਲਾਵੇ, ਜੋ ਠਾਕੁਰ ਸਜ ਸਦਾ ਹਜ਼ੂਰੇ, ਤਾਕੋ ਅੰਧਾ ਜਾਣਤ ਦੂਰੇ, ਜਾਂ ਕੀ ਟਹਿਰ ਪਾਵੇ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ, ਜਿਸੇ ਵਸਾਰੇ ਮੁਗਧ ਗਜਾ। ਉਹਨੂੰ ਭੁੱਲੀ ਬੈਠੀ। ਅੱਜ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਸ਼ਲੋਕ 12 ਤੇ ਵਧੀਕ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚੋਂ ਆਖਰੀ ਦੋ ਸ਼ਲੋਕ ਨੇ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਿਰਪਾ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਦੋਸ਼ ਨਾ ਦਿਓ ਰਾਏ ਨੂੰ। ਰਾਏ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਅਮੀਰ ਬੰਦਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਬੁਢਾਪੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਦੋਸ਼ ਨਾ ਦੇ, ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਨਾ ਕਹਿ ਵੀ ਤੂੰ ਕੀ ਬੋਲਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰਿਓ, ਮੈਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਣਾ। ਕਈਆਂ ਨੇ ਬਜ਼ੁਰਗੀ ਚੋਂ ਕਾਲਖ ਖੱਟ ਲਈ, ਜਿਹੜੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਦਿਖਾਉਣੇ ਔਖੇ ਹੋ ਗਏ। ਗੁਰੂ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਹੀ ਕਰਿਆ ਕਰੀਏ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਿਰਗੁਣ ਰਾਖ ਲਿਆ ਸੰਤਨ ਕਾ ਸਦਕਾ, ਸਤਿਗੁਰ ਢਾਕ ਲਿਆ ਮੋਹਿ ਪਾਪੀ ਪੜਦਾ। ਗੁਰੂ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਹੀ ਕਰਿਆ ਕਰੀਏ, ਦੋਸ਼ ਨਾ ਦਿਓ ਰਾਏ ਨੂੰ। ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਅਮੀਰ ਨੂੰ ਦੋਸ਼ ਨਾ ਦੇ, ਮੱਤ ਚੱਲੇ ਜਾਂ ਬੁੱਢਾ ਹੋਵੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਦੀ ਮੱਤ ਚੱਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਅਕਲ ਫਿਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਹੋਰ ਦੀਆਂ ਹੋਰ ਹੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪੈਂਦੀ। ਜਾਂ ਬੁੱਢਾ ਹੋਵੇ ਜਦੋਂ ਬੁੱਢਾ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਦੇ ਬੁਢਾਪੇ ਵਿੱਚੋਂ ਉਹਦੀ ਸਿਆਣਪ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਭਣੀਆਂ। ਉਹਨੂੰ ਕਿਉਂ ਦੋਸ਼ ਦਿੰਦੇ, ਉਹਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਇਕੱਠਾ ਹੀ ਇਹ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਉਹਨੇ ਇਕੱਠਾ ਹੀ ਇਹ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਆਖਰੀ ਵੇਲੇ ਜੋ ਕੁਛ ਅੰਦਰ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ ਜ਼ਬਾਨੋਂ ਉਹ ਹੀ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਆਖਦੇ ਨੇ, ਗੱਲਾਂ ਕਰੇ ਕਨੇਰੀਆਂ, ਕਨੇਰੀਆਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦੇ ਕੋਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਉਹ ਐਵੇਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਬਾਂਹ ਪਕੜ ਲੇਗਾ, ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਵੀ ਇਹਨੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨੀ, ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ। ਬਜ਼ੁਰਗ ਜਦੋਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨਗੇ ਨਾ, ਤਾਂ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿਠਾ ਲੈਣਗੇ, ਬਾਂਹ ਪਕੜ ਕੇ ਬਿਠਾ ਦੇਣਗੇ, ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਇਹਨੇ ਮੇਰੀ ਸੁਣਨੀ ਨਹੀਂ। ਬਜ਼ੁਰਗੀ ਵਿੱਚ ਬੜੀਆਂ ਲੰਮੀਆਂ ਸਟੋਰੀਆਂ, ਬੜੇ ਲੰਮੇ ਕਿੱਸੇ ਮਨੁੱਖ ਆਪਣੇ ਜਵਾਨੀ ਵੇਲੇ ਦੇ, ਬਚਪਨ ਵੇਲੇ ਦੇ ਸੁਣਾਉਂਦਾ। ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਇੰਟਰਸਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਤਾਂ ਦੋਵੇਂ ਜਣੇ ਵਰਤਮਾਨ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜਵਾਨੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਭਵਿੱਖ ਨੂੰ ਸੋਚਦੀ ਹੈ, ਬੁਢਾਪਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬੀਤੇ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਚੁੱਕੀ ਫਿਰਦਾ। ਕੌਣ ਸੁਣ, ਜਿਹਨੇ ਸੁਣਨੀਆਂ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਮਿੱਤਰ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ, ਜਿਹਨੇ ਸੁਣਨੀਆਂ ਸੀ ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰਾ ਨੀਤ ਨਵਾਂ ਸਦਾ ਸਦਾ ਦਾਤਾ। ਜਿਉ ਡਰਦ ਹੈ ਆਪਣਾ ਕੈਸੇ ਉਹ ਕਰੀ ਪੁਕਾਰ, ਦੁੱਖ ਵਿਸਾਰਨ ਸੇਵਿਆ ਸਦਾ ਸਦਾ ਦਾਤਾਰ। ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਥਾਂ ਹੈ ਬੁਢਾਪੇ ਵਿੱਚ, ਰੋਜ਼ ਅਰਦਾਸ ਕਰ, ਗੁਰੂ ਤੈਨੂੰ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਵੇਗਾ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਕੱਲ ਤਾਂ ਸੁਣੀਏ ਜੇ ਅਰਦਾਸ। ਬੁਢਾਪੇ 'ਚ ਆਪਣੇ ਪੋਤੇ ਪੋਤਰੀਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਕੇ ਦੇਖਿਓ, ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਕਹਿਣਾ ਮੈਂ ਸੁਣੀਏ ਗੱਲ, ਬਲਕਿ ਅੱਗਿਓਂ ਸੁਣਾ ਦੇਣਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਇਹ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਸੁਣਦਾ। ਗੱਲਾਂ ਕਰੇ ਕਨੇਰੀਆਂ ਤਾਂ ਅੰਨੇ ਪਵਣਾ ਖਾਤੀ ਟੋਵੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਗੱਲਾਂ ਬਥੇਰੀਆਂ ਕਰਦਾ ਪਰ ਅਕਲ ਦਾ ਅੰਨਾ ਕੰਮ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕਰਦਾ, ਦੁੱਖਾਂ ਦੇ ਟੋਇਆਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਡੁੱਬਿਆ ਫਿਰਦਾ, ਦੁੱਖਾਂ ਦੇ ਟੋਏ ਟਿੱਬਿਆਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਠੋਕਰਾਂ ਖਾਂਦਾ ਫਿਰਦਾ, ਹਜੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੁਧਰਦਾ ਆਪਣੇ ਆਪ। ਮੈਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂ,
गुरमत विच बुढ़ापे नूं देखियो बाबा दीप सिंह दे नूं, गुरमत विच बुढ़ापे नूं देखियो भाई मनी सिंह दे नूं, 90 साल की उम्र है बंद बंद कटवा रहे हैं। साडा बुढ़ापा यह है, साडा बुढ़ापा मंजियां ते बैठ के झूरन वाला नहीं है, गुरमत का बुढ़ापा मनमत का नहीं है। सतगुरु आपके ने पूरे का किया सब कुछ पूरा, तेनू रब ने उन्नी कु जिंदगी दिती सी भई तू रब नाल जुड़ सकता, अपनी मंजिल तक पहुंच सकता, इन्ना कुछ समा सी तेरे को। पूरे का किया सब कुछ पूरा, पूरे का किया हुआ सब कुछ पूरा सी, पर तू पूरे नाल जुड़िया ही नहीं, मन जुड़े ही अधूरिया नाल रहा, अधूरे किसी पूरे नूं अधूरे नूं पूरा नहीं कर सकते, कोई अधूरा किसी अधूरे नूं पूरा नहीं कर सकता, कोई पूरा ही किसी अधूरे नूं पूरा कर सकता, पर यह पूरे नाल जुड़ता नहीं, पूरे नाल साझ नहीं पाता। पूरा प्रभ आराध्य है, पूरा जग का नाउ नानक पूरा पाया, पूरे के गुण गाओ, पूरे नाल जुड़ के पूरा हो सकना है, अधूरे नाल जुड़ के पूरा नहीं हो सकना। ता ही गुरमत यह गल कहती है ना बार बार, नावन को तीर्थ कने मन बहुरा रे, पूजन को बहुदेव कहो कबीर, छूटन नहीं मन बहुरा रे, छूटन हर की सेव। जे मालिक के चरणों में जुड़ना चाहना है तो पूरे के चरणों में जुड़ो, अधूरे ने पूरा नहीं करना। पूरे का किया सब कुछ पूरा, घट बद कुछ नहीं, कुछ भी घट बद नहीं सी। तेनू जीवन दिता पूरे ने दिता है, तेनू तेरे ज्ञान इंद्रे दिते, तेनू तेरे कर्म इंद्रे दिते, दस की घट सी। तेनू अकल मत दे के तोरिया, संगत का तेनू संग बनाया, गुरु को तेनू बिठाया, पूरे गुरु को तेनू बिठाया, दस किस तल की कमी सी, पर फिर भी अधूरिया नाल ही जुड़िया रहा, जिंदगी भर अधूरे गया। नानक गुरमुख ऐसा जाने पूरे माही समानी, गुरमुख जेड़ा वो समझ लेंदा है, जिंदगी नूं समझ लेंदा है, जीवन नूं समझ लेंदा है, वो फिर गुरु नाल जुड़ के जीवन गुजारदा है। अपने आप नूं कहिंदा है सुन मन मित्र प्यारिया, मिल वेला है ए, जब लग जोबन सास है तब लग ए तन दे। वो कहिंदा जब लग जोबन सास है तू जुड़ जा गुरु नाल, वह अपने आप को संबोधन करके कहता है, अपने आप को समझता है, जिंदगी के सच को समझता है। गुरमुख जिहड़ा गुरु की शरण में बह के उन्हें पता होता, उन्हें इस गल का यकीन होता है, फफा फिरत फिरत तू आया, दुलप दे कर युग में पाया, फिर एक अवसर चरे न हाथा, नाम जपो तो कटिए फस, गग्गा गोविंद गुण रबो, सास सास जप नीत कहां बिसासा, देह का बिलम न करहु मीत। की पता है कदों जिंदगी का अंत आ जाना सजना, वो गुरमुख इस गल नूं समझदा है भाई मैनू एडे वे संसार में पूरा होने वास्ते भेजे है, करना किसी पूरे न जुड़ना सी, उन्हें तेनों आपे ही पूरा कर लेना सी। पर बंदा अधूरिया नाल जुड़ के जिंदगी अधूरी गुजार के अधूरा ही तुर जाता है। आओ प्यारे हो गुरु के बोलों अपने जीवन का आधार बनाइए, जेड़ा आदि पूर्ण मत पूर्ण अंत पूर्ण परमेश्वर है,
सिमरंत संत सर्वत्र रमणं नानक अगनाशन जगदीश। सारे बुढ़ापे च कहणगे तू साडे लई की कीता है, जिंदगी लेखी ला दित्ती फिर भी कहणगे की कीता है। बुढ़ापे विच आके गुरु दा गूहा खड़का दी, गुरु कदे भी नहीं कहेगा तू मेरे लई की कीता है। गुरु कहेगा पुत अज भी आ गया है ना, मैं तेनों अज भी उड़ीकदा, मैं तेनों बहुत आवाजा मारदा है, आए मिल गुरसिख आए मिल, तू मेरी गुरु के प्यारी। मैं तेनों अज भी आवाजा मारदा है, तू कोई एक छिन भी लेखे ला दवे, मैं तेरी छिन का मुल भी पा देंगा। आओ प्यार वाले हो, फिर कोशिश करिए जिन्हों को बचपन है वो गुरु नाल यात्रा शुरू करिए, जिन्हों को जवानी है फिर उन्होंने समझाइए या समझिए। फरीदा जेटू अकल लतीफ काले लिख ना लेख, आप गिरीबान में शरणी मकर देख। जिन्हों को बुढ़ापा है वह गुरु का बूहा खड़काइए, सतगुरु संग सखा सब तज गए, कहो नो साथ कहो नानक ए बिपत में, एक एक रघुनाथ। वो फिर भी कलवकड़ी च लेगा क्यों अब आखो जी वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह।